अगर सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी या खांसी आपको बार बार परेशान कर रही है तो झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप स्ट्रॉन्ग राहत दिलाने में मदद करता है। इसमें आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का मिश्रण है जो गले की खराश को शांत करने और खांसी कम करने में सहायक है। लेकिन अगर सूखी खांसी कई दिनों तक बनी रहे या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। सही मेडिसिन की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें और वीडियो शेयर भी करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी। आपके लिए धन्यवाद।